क्या आप भी खास कर हो गए हैं परेशान? इस बदलते मौसम और प्रदूषण ने ले ली है आपकी जान। जी हाँ, निजात पाने के लिए जाने ये आयुर्वेदिक उपचार। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल दीप नेचुरल्स पे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाले समय में इससे भी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिल सके। नुस्खा नंबर 1 शुरू करते हैं बिना समय गवाए। जी हाँ दोस्तों, पहला नुस्खा है 1 करछी गाय का देसी घी, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर, आधा चम्मच मुलेठी पाउडर, 50 ग्राम शुद्ध गाढ़े रंग का गुड़, पौना चम्मच काली मिर्च पाउडर, घर की कुटी हुई काली मिर्च। दोस्तों, आपने इन सारी सामग्री को ले लेना है। इसको अच्छे से कढ़ाई में घी डालकर और ये सारा सामान डाल के आप हल्का सा भून लेंगे और गैस को बंद करके ठंडा होने पर इसके छोटे छोटे लड्डू बनाएंगे और खांसी होने पे 1-1 घंटे के गैप में देंगे। नुस्खा नंबर 2। दोस्तों, दूसरा नुस्खा भी बहुत ही आसान है। तेज पत्ता, मोटी इलायची, इन दोनों को आप पानी में 5 से 10 मिनट तक अच्छी तरह से उबाल लें। दोस्तों, जब आप इन दोनों को अच्छे से उबाल लेंगे तो इसमें इन दोनों का असर अच्छे से आ जाएगा पानी में। अब इसको ठंडा करके इसमें सेंधा नमक मिला के 5 दिन तक लगातार पीजिए। आपकी बलगम, रेशा सब गायब। नुस्खा नंबर 3। दोस्तों, ये भी बहुत आसान नुस्खा है, घरेलू नुस्खा है। मुलेठी पाउडर, हल्दी पाउडर, अदरक का रस, इन तीनों चीज़ों में जब आप शहद मिलाकर लेंगे और इसे चाटेंगे खांसी होने पर तो आपकी खांसी में आपको बहुत ही आराम मिलेगा। नुस्खा नंबर 4। दोस्तों, ये नुस्खा एक जादुई उपाय की तरह काम करेगा। कभी कभी हमारी ऐसी हालत हो जाती है कि हम खांस के परेशान हो जाते हैं और हमें सांस नहीं आता। उस समय सिर्फ पानी को अच्छे से गर्म कीजिए और उसे घुट घुट करके तब तक पीजिए जब तक आपको ढकार ना आ जाए। ऐसा करने से आपकी खांसी रुक जाएगी। नुस्खा नंबर 5। दोस्तों, ये नुस्खा भी अपने आप में कमाल है। 1 ग्लास दूध लीजिए, उसमें हल्दी डालिए, खजूर डालिए, काली मिर्च पाउडर डालिए और घी डालिए। दोस्तों, इन सब में जब हम दूध में ये सारी चीज़ें मिलाकर पीते हैं तो इससे हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, हमारे गले को तरल पदार्थ जाने से खुश्की ख़त्म होती है और हमारी खांसी को आराम मिलता है और हमारी बलगम भी टूटती है। दोस्तों, आज बस इतना ही। यदि आपको पसंद आया हो मेरी इस वीडियो में, आप ये नुस्खे अप्लाई कीजिए। ये सब बहुत ही कारगर हैं और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। स्वस्थ रहें, खुश रहें।